आज पुणी शुभिला प्रचंड शब्द बालेश्वर अंचल रे आकाश रे क्रमागत दुई थर शब्द है। आकाश रे प्रचंड शब्द शुणी स्थानीय लोके भयभीत होती। गतकाली आकाश एभली शब्द शुणा मिलता। भद्रक जिलार वासुदेवपुर अंचल रे प्रचंड शब्द शुणा मिलूँ। तेज कौन ये शब्दर रहस्य या बर्तमान चर्चा आलोचना। पुणी एक शब्द शुभी प्रचंड शब्द शुभा कथा कहुच्छी। बालेश्वर अंचल रे ये लोक शुणी ये शब्द को एवं गतकाली प्रचंड शब्द शुभा। भद्रक वासुदेवपुर अंचल में प्रचंड शब्द शुणा मिली। लोक मैंने शुणी प्रचंड शब्द क्यों आसूची कौन कारण एवं क्यों ये प्रचंड शब्द उत्पन्न होउछि जहाँ लोक मैंने शुणुंट ताकू नहीं वर्तमान चर्चा आलोचना जोर धरी। अधिक सूचना ए संपर्क में बालेश्वर रिपोर्टर आशुतोष मल्लिक आम सहित जोड़ी होती फोन लाइन रे। आशुतोष, आज पुणी प्रचंड शब्द शुभी लोक मैंने शुणी कौन कारण कहुच्छी? निश्चय देखु गतकाली प्रचंड शब्द होता दुईटी शब्द होता कि आज से शब्द अनुभूत होती कि 10:15 समय ये शब्द है। गतकाली जो भाव में प्रचंड शब्द था टे कम था किंतु एबे जो किसी दिन है ये शब्द होची लोकों भितर नाना आशंका देखा मिली। हुए तो भूमिकंप है किसी लोग अनुभव कर प्रतिदिन ये शब्द जो हो लोकों भितर गोटे भयर वातावरण रोचे। अंपटे यह कहुपर जो शब्दर गति ठारू जिते जेट गुड़िक जेतु पाखे कोलेकुंडा अच्छी रही बेस रही गोटे ओडिशा बोर्डर रे तेणुक जो जेट गुड़ी को आकाश रे जाए जाए तेणुक शब्दर बेग ठारू अधिक बेगे गला से गोटे क्राश है भाई गोटे शब्द जिते क्राश हुए से अधिक गोटे शब्द हुए पवन शब्दर बेग ठारू जो जेट्र बेग अधिक हुए से गोटे शब्द शुणा मिले जहाँकि जो माने कि सामरिक विभाग जो माने काम करते से पूर्व प्रतिक्रिया मिली। तेणु निश्चित भाव जो भाव ये विभिन्न समय बालेश्वर आकाश में शून्य आकाश में जो शब्द होची लोकों भितर गोटे भय खेली जाऊँगी पाखे कौन ट्रांसफॉर्मर ब्लास्ट है लोक भावुंट अंपटे भूमिकंप है भावुंट शब्दर मात्रा एत अधिक रोचे कबाट झरका दोहली गला भली परिस्थिति उपजुची। तेणुक लोकों भितर बारंबार गतकाली एभली शब्द दुई थर होता आज से सामान शब्द होता किंतु गतकाल ठार जदि कहबा आज टिके शब्दर जो रही भयावहता टी कम रही माने जदि कहबा अनुभूत कम अनुभूत होती। तेणुक निश्चित भाव एभली जो बारंबार होची लोकों भितर गोटे भय सृष्टि होची। प्रतिदिन जदि देखा किसी दिन है ये लगातार होची जेहेतु तेणु लोक मैंने कौन कार्य गुरुत्वपूर्ण कार्य घरे नियोजित होते से भयंकर शब्द होची लोक मैंने सब कम छाड़ी घर बाहर को दौड़ पड़े आसनी। तेणु लोकों भितर गोटे भय रोची आशंका रोची जे कौन गोटे एत बड़ शब्द हो गला कोटे किसी अघटन घटला कि तेणु लोकों भितर नाना भय सृष्टि होची। बिल्कुल नाना भय लोकों मध्य निहाती भाव में सृष्टि होची। छोट पिला एवं जो माने वयस्क व्यक्तिविशेष रही प्रचंड शब्द शुणुंट शरीर उपर भी ये गोटे नेगेटिव इंपैक्ट पकाइबार यथेष्ट मात्रा संभावना रहुची। देखो गोटे स्थान में जिते घरे समस्ते बसी था हठात ये गोटे शब्द हो जाऊँगी समस्ते जी जहाँ प्राण विकल दौड़ला भाई परिस्थिति सृष्टि होती। तेणुक समस्त भर गोटे भयर वातावरण खेल जाऊँगी कहीं शब्द छोटिया शब्द होनी जिते जोर शब्द होची घर दोहली गला भली शब्द होची। तेणुक निश्चित भाव समस्त भितर यह गोटे प्रभाव पकाउछि समस्त भितर गोटे भय गोटे वातावरण देखा मिलूँ। बिल्कुल निहाती भाव भयर वातावरण खेलुछि निहाती भाव में लगातार 2 दिन है एपरी प्रचंड शब्द शुणा मिलूँ। आकाश में क्रमागत 2 थर एपरी शब्द होइछि। धन्यवाद आपको आशुतोष मल्लिक बालेश्वर रिपोर्टर सविशेष सूचना आम सहित जोड़ी होते।